وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم وعلى العاقل ما لم يكن مغلوبا على عقله أن يكون له ساعات ساعة ينادي فيه ربه وساعة يحاسب فيها نفسه وساعة يتفكر في خلق الله عز وجل وساعة يخلو لمطعمه ومشربه او كما قال عليه الصلاة والسلام. سامعین گرامی، جناب ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے اور وہ یہ ایک طویل حدیث روایت فرماتے ہیں جس کا ایک حصہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. شاید اس سے پہلے بھی اس کا ذکر کسی مجلس میں ہوا ہو، لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جو ہماری زندگی کے روزمرہ حصوں میں شامل ہو جانے چاہیے اور اس کو بار بار تازہ کرنا چاہیے، اپنے آپ کو یاد دلانا چاہیے. ابو ذر غفاری پوچھتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ، ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے کس طرح کے تھے؟ آپ علیہ السلام نے یہ فرمایا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفے حکمتوں سے بھرے ہوئے تھے. اور پھر آپ نے ایک حکمت کی بات یہ سنائی اور میں آپ کو سنا رہا ہوں، گویا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عطا کردہ ایک حکمت ہے جو انہوں نے ابراہیم علیہ السلام کے حوالے سے بتائی. اس سے پہلے کہ ہم اس حکمت کی بات کو جاننے کی کوشش کریں، ایک علم سے تعلق رکھنے والا حصہ اسے بھی جان لیجئے. بہت ساری روایات ایسی ہیں جو مختلف تفسیروں میں اور مختلف احادیث میں اس نام سے بیان کی گئی ہیں کہ یہ اسرائیلی روایات ہیں، یعنی ایسی روایات کہ جو اس سے پہلے تورات میں اور انجیل میں یا کسی دوسرے نبی کی طرف سے کسی روایت میں موجود تھی. اور انہیں اسرائیل، جو کہ یعقوب علیہ السلام کا نام ہے، اور ان کی اولاد کو بنو اسرائیل یا بنی اسرائیل کہتے ہیں، ان کے واسطے سے یہ روایات تفسیروں میں لکھی گئی ہیں. یقیناً ان میں سے بہت ساری روایات ایسی ہیں جو درست نہیں ہیں، جس میں لوگوں نے اپنی مرضی سے اور اپنی طرف سے بہت ساری باتوں کو شامل کر دیا ہے. اس لیے عمومی تاثر ہمارے ذہن میں یہ آتا ہے کہ اچھا، یہ تو اسرائیلی روایت ہے. لیکن جس روایت کو خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کر دیا ہو، تو وہ صرف اسرائیلی روایت نہ رہی بلکہ ایک ایسی روایت جو بنی اسرائیل کے کسی نبی کی طرف سے بیان کی گئی ہو، لیکن جس کی تصدیق اور جس کی تائید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی اور اپنے الفاظ میں اسے بیان کیا. ہم یہ تو اچھی طرح جانتے ہیں کہ مسیح علیہ السلام کے زمانے میں عبرانی زبان استعمال ہوتی تھی، اور ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں اس سے پہلے جو آرامی اور کلدانی زبانیں تھیں ان کا استعمال مختلف علاقوں میں ہوتا تھا. لیکن آپ نے جب اس کو بیان کیا تو عربی، خالص عربی زبان میں بیان کیا ہے. تو گویا یہ زبان کے اعتبار سے بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہو گئی اور روایت کے اعتبار سے بھی. تو آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کے صحیفے میں یہ حکمت کی بات لکھی ہوئی تھی کہ جو بھی عقل مند ہے، ہر عقل مند کو اپنے 24 گھنٹے، اپنے اوقات، اس کو ان 4 کاموں میں تقسیم کرنا چاہیے، یا دیگر الفاظ میں یوں کہہ دیجئے کہ اسے ہر روز یہ 4 قسم کے کام
अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में शामिल कर लेने चाहिए। फिर आपने फरमाया कि अक्लमंद को चाहिए कि वो अपने वक्त का कुछ हिस्सा अल्लाह ताला से मुनाजात के लिए मखसूस कर ले। मैंने ज़िक्र किया था किसी मौके पर कि मुनाजात दर हकीकत सरगोशी को कहा जाता है, ऐसी बात जो कोई शख्स किसी ऐसी हस्ती से, किसी ऐसे फ़र्द से करना चाहता है जिसमें कोई और शरीक नहीं है, या ऐसी बात जो बराह रास्त वो अपने अल्लाह से करना चाहता है और वही है जो उसकी बात को सुन रहा है और वो सिर्फ़ और सिर्फ उसी से मुनाजात करता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये रहनुमाई फरमाई कि इंसान की ज़िंदगी में हर रोज़ एक वक्त ऐसा मखसूस होना चाहिए जिसमें वो अपने अल्लाह से मुनाजात करे, खुफिया बातचीत करे, जिसको कोई सुनने वाला ना हो सिवाय एक अल्लाह के, वही उससे बात करता हो। और देखिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हिकमत और अल्लाह ताला की हम पर मेहरबानी ये है कि हमारे ज़िम्मे जो काम लगाए गए, जो चीज़ें फ़र्ज़ की गई, उनमें से एक फ़र्ज़ ऐसा है जो मुनाजात के अमल को मुकम्मल करता है और वो है ये नमाज़ें। हम जो नमाज़ें अदा करते हैं पांच वक्त में, हर मुसलमान मोमिन शख्स अपने अल्लाह से मुनाजात करता है। मुनाजात का मतलब तो सरगोशी है, मैंने अभी आपके सामने बताया, जिसको कोई और ना सुन रहा हो और जो बराह रास्त एक बंदा अपने अल्लाह से बातचीत कर रहा हो, तो गोया हमारी नमाज़ों को अल्लाह ताला ने मुनाजात का हिस्सा बनाया। हम अपने अल्लाह से जो बात कर रहे होते हैं उसको साथ खड़ा हुआ फ़र्द भी बाज़ुकात नहीं सुन पाता, सिर्फ़ एक अल्लाह है जो उसे सुनता भी है और उसका जवाब भी देता है। अल्लाह ताला को ऐसी इबादत और ऐसी दुआ और ऐसी सरगोशी बेइंतहा पसंद है। ये भी शायद कभी ज़िक्र हुआ हो लेकिन मैं अक्सर इस जुमले को दोहराता रहता हूँ कि अगर कोई बात पहले गुज़र चुकी है तो दरहकीकत वो हमारे भले ही में है अगर उसको दोहरा लिया जाए, कि ये जो मुनाजात हम अपने अल्लाह से करते हैं, खुफिया बातचीत जो करते हैं उससे, चुपके से दिल ही दिल में उससे बात करते हैं, तो अल्लाह ताला न सिर्फ इसे सुनता है बल्कि बाकायदा हमें इसकी इत्तला भी देता है और वो हमें बताता है कि जनाब हमने आपकी दुआ को, आपकी मुनाजात को सुन लिया है। और आज की दुनिया में मैं अक्सर इसकी मिसाल पेश करते हुए ये बताता हूँ कि जब से ये मोबाइल आया है ना, तो मुनाजात का सही माना समझ में आया है। मोबाइल के ज़रिए से आप मैसेज करते हैं, चाहे वो वॉइस मैसेज हो या लिखकर आप भी मैसेज करें, उसी लम्हे उसका रिटर्न, उसका जवाब आता है और उसमें बाकायदा एक अलामत बनी होती है जिसमें आदमी को कंफर्म हो जाता है कि जनाब मेरा पैगाम पहुंच गया है या उसने मेरी बात को बाकायदा सुन लिया है। वहाँ पर ग्रीन सिग्नल जो अलामत है वो बाकायदा आ जाती है और आदमी मुतमईन हो जाता है कि जनाब मैसेज जो है वो कन्वे हो गया है। और हम नमाज की हालत में बाकायदा इसको अगर महसूस करना चाहें तो अल्लाह ताला बाकायदा रिटर्न जवाब देता है। जिस मुंह से हमने अपने अल्लाह को पुकारा उसी मुंह से हम उस पुकार का जवाब भी दे रहे होते हैं। हम रुकू के अंदर अपने अल्लाह से मुनाजात के दौरान ये कहते हैं सुबहान रब्बी अलाजीम, पाक है मेरा रब जो बहुत अजीम है, पाक है मेरा रब हर ऐब से, हर ख़ता से, हर कोताही से और हर कमज़ोरी से, और वो बहुत ही अजीम है, बहुत ही अजीम है। इधर हमने ये जुमला कहा और रुकू से खड़े होते ही हमारी ज़बान से ये जुमला निकलवाया जाता है अल्लाह ताला की तरफ से, रसूलुल्लाह के ज़रिए से, समिअल्लाहु लिमन हमीदा।
ये समया का जो लफ्ज़ है, ये जो थोड़ी बहुत ग्रामर या कवायद जानते हैं तो ये पास्ट टेंस है अरबी ज़बान के अंदर। इसका मतलब है उसने तुम्हारी बात सुन ली या उसने उसकी बात को सुन लिया जिसने उसकी तारीफ़ की है। गोया कि अल्लाह ताला की तरफ से जवाब आ रहा है, हमारी ज़बान इसको दोहरा रही है कि अभी आपने हमारी जो तारीफ़ की थी वो तारीफ़ हवा में तहलील नहीं हुई, वो हमने बाकायदा सुन ली, और इसलिए बिल्कुल तसल्ली रखो कि हम तुम्हारी बात को, तुम्हारी पुकार को सुनने वाले भी हैं और उसका हम जवाब दे रहे हैं। तो हमारा हर कलिमा जो नमाज की हालत में, चाहे वो क़याम में हो, रुकू में हो, सजदे में हो, वो न सिर्फ अल्लाह ताला तक पहुंचता है बल्कि अल्लाह ताला उसका जवाब देते हुए उसको कंफर्म करते हैं कि हमने आपकी बात को सुन लिया, आपकी दुआ को सुन लिया, और जब उसने सुना है तो यकीनन कबूल करने का अमल भी पूरा होगा, क्योंकि अल्लाह ताला सिर्फ सुनता तो नहीं है, वो तो बंदे की पुकार का जवाब भी देता है। अलबत्ता जब हम इंतज़ार करने लगते हैं कि यार हमारी दुआ तो कबूल नहीं हुई, इतने साल हो गए हम तो दुआ मांगते चले जा रहे हैं, दुआ कबूल ही नहीं हो रही, तो वहाँ पर शैतान का एक दाव लग जाता है। शैतान ये दाव लगाता है, पहली बात तो यही है कि तुम्हारी दुआ सुनी नहीं है उसने, तो वो तो कन्फर्म हो गई, मैंने आपको बता दिया कि हमारी दुआ अल्लाह ताला ने सुन ली है, कबूल नहीं हुई, इस पर वो हमें परेशान करता है कि हो सकता है कि सुन लिया हो लेकिन कबूल नहीं की उसने। इस पर भी हमने कई बार इसको दोहराया कि अल्लाह ताला की बारगाह में अपनी दरख्वास्त दे दिया करो और दे के भूल जाओ कि हमने अल्लाह ताला के हुजूर ये दरख्वास्त हमने की थी। कब वो कबूल करता है, इसका इल्म उससे ज़्यादा बेहतर किसी और के पास नहीं है, वो ज़्यादा बेहतर जानता है कि इसकी दुआ को कैसे और कब कबूल किया जाएगा। और हम अपने बच्चों के हवाले से ये बात अक्सर देखते और सुनते रहते हैं और बाकायदा अमल में भी लेके आते हैं। बच्चा कोई चीज़ मांगता है और हम उसकी इस पुकार को सुनते भी हैं और उससे वादा भी कर लेते हैं कि हाँ बच्चे देंगे आपको, ये ज़रूर आपकी बात पूरी होगी, लेकिन हम उसमें अपनी मर्ज़ी इस वजह से शामिल करते हैं कि ये बच्चे के लिए ज़्यादा मुनासिब है या नहीं है। क्यों, अगर किसी बाप को पता चल जाए कि बच्चा गाड़ी की चाबी मांग रहा है और उसके दिल में है कि मैं गाड़ी चला सकता हूँ, लेकिन मुझे तो पता है ना वो गाड़ी नहीं चला सकता, और अभी फौरी तौर पर उसे ये चाबी देना, ये उसके लिए नुकसान का बायस है। तो हम वादा करते रहते हैं कि हाँ बच्चे देंगे तुम्हें, या किसी मशीन के इस्तेमाल के बारे में हम उससे वादा करते रहते हैं, लेकिन हम अपनी अक्ल के मुताबिक ख़ुद फैसला करते हैं कि इसके लिए कौन सी चीज़ कब बेहतर है। अल्लाह ताला इससे कहीं ज़्यादा हमारे बारे में जानता है जितना हम अपने बच्चों के बारे में जानते हैं, कहीं ज़्यादा, इसलिए वो हमारी पुकार को, हमारी दुआ को सुनता है, लेकिन वक्त का तायुन वो ख़ुद करता है कि हाँ इस बंदे की दुआ कब कबूल की जाएगी, कैसे कबूल की जाएगी, कितनी कबूल की जाएगी, इसका मुकम्मल इल्म हमारे पास नहीं है। हम जल्दबाज हैं, थुड़दिले हैं, परेशान हो जाते हैं, तो इसकी वजह से कोई गलत मुतालबा भी कर सकते हैं और कोई जल्दबाजी का मुजाहरा भी कर सकते हैं। और हमारी ज़िंदगी में मैं तो इस बात के गवाह अपने आप को देता हूँ और करता हूँ, बेशुमार ऐसी बातें जो उस वक्त कबूल नहीं हुई थी जब उस वक्त दुआ की गई थी, लेकिन एक अरसे के बाद पता चला कि वो दुआ कबूल ना होना वो हमारे लिए बेहतर था। और जब एक अरसे के बाद एक और अंदाज़ में अल्लाह ताला ने उस दुआ को मुकम्मल किया, तो फिर हमने शुक्र अदा किया कि यार अल्लाह ताला ने जो फ़ैसला किया है ना, बिल्कुल ठीक किया है, बिल्कुल ठीक किया है। और हर बंदे की ज़िंदगी में ऐसे तजुर्बे मौजूद होते हैं कि हाँ ये फ़ैसला अगर उस सूरत में जो हम मांग रहे थे अल्लाह ताला वही पूरा कर देता तो शायद उतना बेहतर ना होता जितना अब बेहतर हुआ है। तो इसलिए हमारी ज़िंदगी में ऐसे तजुर्बे मौजूद हैं,
अगर हम इसको जानना चाहें तो। तो अल्लाह ताला ने हमें ये कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़रिए से हमें यह ख़बर मिली कि हर बंदे की ज़िंदगी में 24 घंटे के अंदर अंदर एक वक्त ऐसा मखसूस होना चाहिए जिसमें वो अपने अल्लाह से मुनाजात करे। मुनाजात का एक वक्त नमाज के अंदर मैंने बता दिया, दूसरा मुनाजात की सूरत हर वक्त उठते बैठते चलते फिरते आराम करते उसको भी इख्तियार कर सकते हैं, और वह हैं वो दुआएं जो अल्लाह के रसूल ने हमें सिखाई हैं, उन दुआओं को अपनी ज़बान में दोहराते रहें। और इसके लिए कोई ना वक्त का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा उस पर करना पड़ता है, ना तरद्दुद करना पड़ता है। आसान आसान सी छोटी छोटी सी दुआएं जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखाई, इसका सबसे बड़ा फ़ायदा ये होता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हर वक्त हमारे ज़हन में मौजूद रहता है। एक लम्हा भी ऐसा नहीं है, एक काम भी ऐसा नहीं है कि जो हम कर रहे हों और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हवाले से कोई ना कोई दुआ ना सिखाई। बेदार होते ही सिखा दिया कि अल्लाह का शुक्र अदा करो जिसने मौत के बाद तुम्हें दोबारा ज़िंदगी दे दी, और हम बैठते ही फौरन कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अहयाना बादमा अमातना व इलैहिन नुशूर। अगर किसी को ये अरबी में नहीं भी आती तो इतना ही बहुत काफ़ी है कि अल्लाह तेरा शुक्र है, मर गए थे अब दोबारा ज़िंदा कर दिया है। ये एक नई ज़िंदगी अल्लाह ताला को याद करने का एक ज़रिया है। आप गुस्लखाने में गए, वुज़ू करने का इरादा किया, बिस्मिल्लाह से आगाज़ किया, फिर अल्लाह ताला का ज़िक्र हो रहा। कोई लम्हा ऐसा नहीं है जिसमें मुसलसल मुसलसल अल्लाह को याद करने का कोई ना कोई बहाना ना हो। और मज़े की बात यह है कि इन सारी दुआओं में हमारा कोई काम भी मुअत्तल नहीं होता, वो डिले नहीं होता। उसे ऐसा नहीं कि काम रोक दिया और हमने दुआ पढ़ी, काम हो रहा है और साथ साथ अल्लाह ताला को याद भी किया जा रहा है। तो ऐसा काम ज़्यादा बेहतर है जिसमें अल्लाह ताला का ज़िक्र और उसकी याद हमारी ज़ात का हिस्सा बन जाए, हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाए, हमारे लम्हों का हिस्सा बन जाए। और ये वाकई ऐसा होता है, अगर कोई शख्स इसको महसूस करना चाहे तो किसी माँ और बाप से पूछें जिसकी बेटी बेटा कहीं और चला गया है और वो उसको किस तरह याद करता है। हम जानते हैं, आप में से बहुत सारे लोग जानते हैं जिनके बच्चों की शादियां हो गई, जो मुलाजमत में कहीं और चले गए या किसी और मुल्क में काम कर रहे हैं, क्या दिन का कोई लम्हा उसकी याद से इंसान गाफिल रहता है? कोई लम्हा नहीं, इंसान के जहन से निकलता ही नहीं है। वो बैठा हुआ है, चल फिर रहा है, आराम कर रहा है, गपशप कर रहा है, खाना खा रहा है, चीज़ें खरीद रहा है, ये सब काम हो रहे हैं, लेकिन साथ साथ उस बेटी और बेटी की याद भी मौजूद है। अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम मुझे उस तरह याद करो जिस तरह तुम अपने बच्चों को याद करते हो। कभी ये कहा जाता है कि तुम मुझे उस तरह याद करो जिस तरह तुम अपने माँ बाप को याद करते हो, माँ बाप को याद करते। और हम ऐसा भी देखते हैं, जब हम बचपन में अपने माँ बाप के मातहत थे, उनके मोहताज थे, उनके साथ वाबस्ता थे, तो अपने माँ बाप को बिल्कुल इसी तरीके से याद करते थे। और ख़ास तौर पर जब कोई दरमियान में तन्हाई का मौका आ जाता और जिसे आप फिराक कहते हैं, फिराक का मौका आ जाता, तो अल्लाह को उस तरह याद किया जाए जिस तरह एक मोहब्बत करने वाला दूसरे मोहब्बत करने वाले को याद करता है। और मोहब्बत की सबसे बेहतरीन मिसाल औलाद और माँ बाप है, बाकी सारी मोहब्बतें वो दर्जे में उससे कम हैं। और इंसानी ज़िंदगी का तजुर्बा है ये बताते हैं कि वाकई बाकी तमाम की मोहब्बतें इन दोनों रिश्तों के मुकाबले में निस्बतन कमज़ोर होती हैं। जिस तरह वो याद करते हैं ना, इस तरह हम अल्लाह को याद करें। खाना खाते वक्त, बाज़ार में जाते वक्त रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमान मैंने पढ़ा, पहले तो यकीन नहीं आया कि ये आपने फरमाया होगा, लेकिन जब मैंने उसकी तहकीक की, रिवायात की, तो बड़ी पक्की और मज़बूत रिवायात थी। आपने फरमाया, जब भी तुम बाज़ार में जाओ तो बाज़ार जाने से पहले एक दुआ पढ़ लिया करो, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन क़दीर।
मामूली सी दुआ जो हम आम तौर पर पढ़ते रहते हैं। आपने फरमाया कि इतने लाख फरिश्ते तुम्हारे लिए दुआओं में मसरूफ़ हो जाएंगे। तुमने एक दुआ पढ़ी, बाज़ार से लगे अपने काम से, अपने काम में मसरूफ़ हैं, चीज़ें खरीदो फरोख्त में मसरूफ़ हैं, लेकिन अल्लाह ताला के फरिश्तों की एक तादाद वो बाकायदा आपके लिए दुआओं में मसरूफ़ कर दी जाती है। चलो भाई, इस बंदे ने मुझे याद किया है बाज़ार जाने से पहले, चलो इसके लिए दुआ करो, वो हमारे लिए मसरूफ़ हो जाते हैं। जब रसूलुल्लाह ने फरमाया है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो हमें इस पर ऐसा ही यकीन है जैसे आज के दिन का यकीन है कि सूरज निकला हुआ है, जैसे इस बात पर यकीन है कि मैं बोल रहा हूँ और आप सुन रहे हैं, इससे भी ज़्यादा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुनाजात की ये तमाम शक्लें हमें अता फरमाई, याद करो। और जिसे अल्लाह ताला ने ये फजीलत दी है कि वो रात की तन्हाई में कभी उठकर अपने अल्लाह से बातचीत करे, उसका तो क्या ही कमाल है, उसका तो दर्जा बहुत ही बड़ा है। और इसी वजह से कुरान मजीद में इसका एक हवाला दिया गया, कुरान में ये कहा गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूरत अल मुज़म्मिल में, क्या है मेरे रसूल, यानी अल्लाह फरमाते हैं अपने रसूल को, आप रात को बेदार हुआ करें। रात है तो सोने के लिए, लेकिन सो लिया तो अल्लाह फरमाते हैं अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कि रात के पिछले पहर बेदार हो जाया करें, इतना जागें जितनी आधी रात होती है, या आधी रात से कम या आधी रात से ज़्यादा, अपनी ज़रूरत के मुताबिक, अपनी सेहत के मुताबिक, अपने हालात के मुताबिक। फिर इसका एक सबब बताया, सबब अल्लाह ताला ने ये बताया अपने रसूल को कि आप रात को उठकर मुझसे दुआएं करने, नवाफिल पढ़ने, मुनाजात करने के लिए सिर्फ इस वजह से करें कि आपको दिन में बड़े बड़े काम करने हैं। मुझे इसमें से हिकमत नज़र आई, और ये जिसे आप कह सकते हैं ना कि ये असल है कुरान मजीद की हिकमतों को तलाश करने का एक ज़रिया, कि दुनिया में जो शख्स बड़ा काम करना चाहता है, बड़े बड़े काम करना चाहता है, उसे रात का कुछ हिस्सा बेदार होना चाहिए, और उसे किसी न किसी काम के लिए जो उसने करना है वो इसके लिए अल्लाह ताला से दुआ कर रहा हो, सवाल कर रहा हो, मदद तलब कर रहा हो, तो रात के पिछले पहर बेदार होकर, जिसे हम तहज्जुद की नमाज़ कहते हैं, चाहे उसके लिए दो नफिल पढ़े हों, चाहे थोड़ा सा वक्त मिला हो, तो रात को बेदार होकर अपने अल्लाह को पुकारना ये उस फर्द के लिए इंतहाई ज़रूरी है जो बड़ा काम करना चाहता है। जो हमारी तरह रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजार रहे हैं, सुबह होती है, शाम होती है, उम्र यूँ ही तमाम होती है, हम इसी तरह कर रहे हैं, तो उसके लिए नहीं है, उसके लिए पाँच नमाज़ें काफ़ी हैं। लेकिन जो वाकई बड़ा काम करना चाहता है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो बात अल्लाह ने सिखाई, और जो रसूलुल्लाह ने जिस पर मुकम्मल अमल किया, और जो आपने अपने सहाबा को बताई, तो वो बात है रात के पिछले पहर अल्लाह को याद करने का ये अमल। बहुत से लोग इस बात की गवाही देंगे, आप अपने अपने घरों में देखें तो आपके बुज़ुर्गों में से कोई ना कोई ऐसा बंदा ज़रूर होगा कि जो पिछले पहर रात को तहज्जुद पढ़ता होगा। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, और जिसे आप कहते हैं तहदीस नेमत, जो नेमत मिली हो उसका ज़िक्र करना, तहदीस का माना है ज़िक्र करना। तो अल्लाह ताला ने जो माँ बाप मुझे अता किए, मुझे नहीं याद कि बचपन से लेकर और जब उनका इंतकाल नहीं हो गया, उस वक्त तक मैंने अपनी अम्मी को और अपने अब्बा को तहज्जुद के बग़ैर कभी देखा हो। तो ये हमें जो थोड़ा बहुत मयस्सर आया है ना, ये उन्हीं की दुआओं का समर है, ये उनका वसीला है, उनका अमल है जो बच्चों की तरफ मुंतकिल हो जाता है। माँ बाप जो दुआ करते हैं अल्लाह ताला लाजिमन कबूल करते हैं किसी भी हालत। इसी वजह से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अपने बच्चों के लिए कभी बद्दुआ ना करना, भूल कर भी, गुस्से में आकर भी अपने बच्चों के लिए बद्दुआ मत करना, क्योंकि पता नहीं है कि कब किसी बंदे की बद्दुआ ही कबूल हो जाए। तो अल्लाह ताला माँ बाप की दुआ कबूल करता है। तो चलें, जो बच्चे हैं वो अभी बेदार नहीं हो रहे, लेकिन उनके माँ बाप तो अभी जो ज़िंदा हैं उन्हें तो मौका मयस्सर है ना, उन्हें अपने बच्चों के लिए बेदार होना चाहिए।
उनकी ज़िंदगी संवारने के लिए, उनके मुस्तकबल बेहतर बनाने के लिए, उनकी आखिरत को आबाद करने के लिए। तो अपने बच्चों के लिए जो बेहतरी और भलाई आप करते हैं ना, उनमें से एक बड़ा बेहतर काम, बहुत ही अजीम काम बच्चों की खिदमत और बच्चों की भलाई के लिए, वो है रात के पिछले पहर उठकर उनके लिए दुआ करना। तो ये है मुनाजात। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि इस मुनाजात के बाद एक काम और है, और वो है कि अय्यकून लहू साआतुन फसाआतुन युहासिबु फीहा नफ्सहु। एक वक्त ऐसा होना चाहिए हर बंदे की ज़िंदगी में जिसमें वो अपना मुहासबा करे, अपना एहतसाब करे, अपना जायज़ा ले अपनी ज़िंदगी का। मेरी ज़िंदगी में क्या कुछ मैंने किया, क्या कुछ नहीं किया, क्या करना चाहिए था लेकिन नहीं कर सका, क्या नहीं करना चाहिए था लेकिन करता रहा। और उसमें हर बंदे को अपनी तस्वीरें, अपनी ज़िंदगी के गुज़श्ता माहो साल वो सब नज़र आना शुरू हो जाएगा। जिसको जो चीज़ याद आए, अगर वो अच्छा है तो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें, अगर वो अच्छा नहीं रहा, बशर होने के नाते से उससे कोताहियाँ गलतियाँ हो गई, तो अपने अल्लाह को मना लो, बात कर लो उससे कि अल्लाह हूँ तो तेरा बंदा और तुझे ही अपना रब मानता हूँ, ये गलती हो गई थी, तू मुझे माफ़ फरमा दे। तो अल्लाह ताला के हाँ यकीनन उसे माफ़ कर दिया जाता है, यकीनन यकीनन माफ़ कर दिया जाता है। तो इस एतबार से अपना एहतसाब, हर आदमी को अपना एहतसाब करना चाहिए, अपना जायज़ा लेते हुए अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचना चाहिए। जब वो ऐसा करेगा तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह इस दुनिया के ख़त्म होने से पहले पहले, और मेरी दुनिया पता है कब ख़त्म होगी, जब मेरी आंखें बंद हो जाएंगी तो मेरी दुनिया ख़त्म हो जाएगी। बाकी दुनिया बेशक बसती रहे चलती रहे, मुझे उससे कोई सरोकार नहीं है। मेरी ज़िंदगी या मेरी दुनिया उस वक्त तक है जब तक मेरी सांस की आमदोरफ्त मौजूद है। सांस बंद, इंसान बंद, दुनिया का खाता क्लोज। इस एतबार से अगर मैं इसी हालत में इस दुनिया से रुखसत हो जाता हूँ तो मैंने अपनी दुनिया को भी बचा लिया और अपनी आखिरत को भी संवारने की कोशिश की। तो सामिन गिरामी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये खूबसूरत और अनमोल बातें, इनमें से दो बातें मैंने आपकी खिदमत में पेश की। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो अगली मुलाकात में आपकी खिदमत में पेश की जाएंगी बाकी बातें। अकूलु कौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि व लकुम।